Hello, my dear students. So let's start with our next topic, which is a self-inductance. So pay attention. In the previous lecture, I have given a brief details of the self-induction. What was the self-induction? Self-induction means you have a coil and from this coil current is passing I. Let's say the current is passing is I. Obviously due to this current there is a magnetic field which is uniformly distributed in the whole coil. Now if you change the current, if you change the value of current, consequently your magnetic field is also changed, and due to this change in magnetic field we are actually doing change in magnetic flux. We are doing change in magnetic flux, and change in magnetic flux is producing the induced current. Ready? This is the basic concept of the self-inductance. So here I can write the actual condition, which is N phi is equal to L I. और ये condition मैंने आपको previous lecture में ही explain की थी, ठीक है? So यहाँ पे 1-2 ऐसा कुछ नहीं आएगा, because we have a one coil and we have to find flux of the same coil. So there is no any confusion between 1 and 2 number. Ready? So give this equation number 1. Now let's see the left hand side. What is this actually N phi? So N is equal to, what can we say here? N is equal to NL and this flux phi is equal to BA. So N phi is equal to NL into B, means a magnetic field of the coil, which is a mu 0 N I, and if radius of the coil is R, so area is a pi R square. So finally it becomes like mu 0 N square L I pi r square. Ready? Now pay attention. Call this equation number 2. So equating 1 and 2 we can say L I is equal to mu 0 n square L I pi r square. Here I gets cancelled. So L is equal to mu 0 n square L pi r square. Ready? So this is the extremely important equation. Aap pi r square ki jagah area bhi likh sakte if you want to write only area. So L is equal to L, where L is a mutual self inductance, mu 0 n square L A. Yes, you can write like this also. Aur agar ye small n kya hai, number of turns per unit length, agar aapko इसे टोटल नंबर के फॉर्म में लिखना है, सो वी नो द फॉर्मूला n इज इक्वल टू n बाय l, वेर l इज द टोटल लेंथ ऑफ अवर कॉइल. सो वी कैन राइट l इज इक्वल टू म्यू 0 n स्क्वायर l इनटू l a. सो हियर l l गेट कैंसिल, सो l इज इक्वल टू म्यू 0 n स्क्वायर a. रेडी? यहां पे n square है तो capital N square by L square होगा, so एक L बचेगा यहाँ पे, so यहाँ पे आएगा L. ready? अब यहाँ पे अगर देखो तो कौन सा formula याद रखना है, so ये याद रखो या फिर ये याद रखो, दोनों same है, कोई issue नहीं, ठीक है? So this is the extremely important formula. ये दोनों formula of self inductance. Ready? Now
if we again start with the this formula, which is n phi is equal to L I, then we can say differentiating this equation with respect to time both side. What we are doing? Differentiating this equation with time both side, d by dt n phi is equal to d by dt L I. So n d phi by dt is equal to L di by dt. Ready? So we know that E is equal to n d phi by dt, or agar Lenz law use karte hain, so E is equal to minus n d phi by dt. तो यहां पे अगर E डाल दे तो is equal to minus L di by dt if we use Lenz law, और अगर सिर्फ value चाहिए तो यहां पे हो जाएगा plus. So again this is the extremely important formula. ठीक है, तो अगर एग्जाम में थ्योरी आती है कि what is the self inductance explain, तो आपको टेक्स्ट बुक में लिखना है इक्वेशन नंबर 6.18 तक का. कहां तक का लिखना है? 6.18 तक का. ठीक है, अब उसके बाद जो दिया हुआ है वो थ्योरी क्या है तो वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं. पे अटेंशन. सो वो थ्योरी का टाइटल होगा एनर्जी स्टोर्ड इन इंडक्टर, जिसको कॉइल भी बोलते हैं. ठीक है, एनर्जी स्टोर्ड इन द इंडक्टर. सो इफ यू वांट टू चार्ज एन इंडक्टर, अगर आपको किसी भी इंडक्टर को चार्ज करना है, सो ऑब्वियसली यू हैव टू डू सम वर्क. रेडी? एंड द वर्क इज गिवन बाय डब्ल्यू. सो व्हाट वी आर डूइंग, सपोज फर्स्ट ऑफ ऑल अंडरस्टैंड द इक्वेशन पावर, जो कि प्रीवियस लेक्चर में देखा था. पावर क्या होता है? एनर्जी बाय टाइम. एनर्जी मीन्स वर्क, so we can say power is a work by time. We will use this formula. So work by time, which is power, so what will we write? We will write work as a dw and time by dt. So work by time is nothing but it is a power, and we know the formula, power p is equal to vi. So power p is equal to ei. This is the formula. Ready? Now let's use E is equal to L di by dt. What will we do? We will use L di by dt into E, put the value. dw by dt is equal to E. E ki jagah dal do L di by dt and I. This I. Ready? L ki jagah pe, E ki jagah pe humne dal diya hai L di by dt, and this is the another I. Now this dt dt gets cancelled, so remaining dw is equal to L I di. Now integrate both side. So integration dw is equal to integration L I di. Integration dw is a w, and L बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन I di. So W is equal to L I square by 2. So this is the formula of work done. Work done to charge an inductor, है ना? इंडक्टर को चार्ज करना है, इंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड पूरा जनरेट करना है, सो यू हैव टू डू दिस काइंड ऑफ वर्क. रेडी? सो दिस इज द वर्क. Work is nothing but, as I explained, work is a energy. So that means this is the formula of energy stored in inductor. So this is basically the formula of energy. Ready? So
इफ दिस इज द एनर्जी तो इसको हम यू भी लिख सकते हैं. नाउ जैसे कैपेसिटर में एनर्जी स्टोर की थी ना 1/2 CV² एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर जो कितना था 1/2 CV², सेम लाइक दैट एनर्जी स्टोर्ड इन द इंडक्टर Li² / 2. नाउ वी नो द फॉर्मूला ऑफ काइनेटिक एनर्जी स्टैंडर्ड 11. काइनेटिक एनर्जी क्या था 1/2 mv² काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला था 1/2 mv². सो कंपेयर दिस टू इक्वेशंस काइनेटिक एनर्जी मींस एनर्जी दिस लेफ्ट हैंड साइड एनर्जी 1/2 1/2 I² V². सो L इज प्लेइंग द रोल ऑफ M. सो वॉट वॉज द M? M वॉज द मास एंड इट वॉज द इनर्शिया ऑल्सो स्टैंडर्ड 11. वॉट इज द इनर्शिया? सो इनर्शिया इज अ प्रॉपर्टी. ईच एंड एवरी ऑब्जेक्ट हैज अ टेंडेंसी टू नॉट चेंज इट्स पोजिशन. हर ऑब्जेक्ट को अपनी पोजिशन चेंज नहीं करनी है. फॉर एग्जाम्पल कि सपोज ये एक बॉक्स है, ठीक है, दिस इज द बॉक्स, एन एम्प्टी बॉक्स. राइट नाउ इट इज इन द रेस्ट पोजिशन. सो ये बॉक्स की टेंडेंसी क्या है कि मैं रेस्ट हूं तो मुझे लाइफ टाइम तक रेस्ट ही रहना है. ठीक है, दिस प्रॉपर्टी ऑब्जेक्ट हैज अ टेंडेंसी टू नॉट चेंज इट्स करंट पोजिशन. उसकी जो पोजिशन है वो चेंज नहीं करनी है उसको. इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं इनर्शिया. अब हमारे केस में मान लो कि ये बॉक्स खाली है, मैं थोड़ा सा भी फोर्स अप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा, बॉक्स रेस्ट में से मोशन में आ जाएगा. मींस इसकी जो इनर्शिया प्रॉपर्टी थी, पोजीशन चेंज ना करने की प्रॉपर्टी थी जिसको इनर्शिया बोलते हैं, वो बहुत कम थी, फटाफट पोजीशन चेंज हो गई. नाउ आई एम फिलिंग द बॉक्स विद द लॉट्स ऑफ सैंड एंड मेक्स इट वेरी हैवी. अगेन इट इज इन द रेस्ट पोजीशन अकॉर्डिंग टू इनर्शिया, उसको रेस्ट पोजीशन में ही रहना है. एंड आई एम अप्लाइंग द सेम लिटिल बिट फोर्स लाइक प्रीवियस वन, सो दिस बॉक्स विल नॉट मूव. दैट मीन्स नाउ इट्स इनर्शिया प्रॉपर्टी इंक्रीजेस. व्हाई? बिकॉज इट्स मास इंक्रीजेस. सो मास डज व्हाट? मास मेक्स इनर्शिया प्रॉपर्टी लार्जर. इफ योर मास इज लार्ज, योर इनर्शिया प्रॉपर्टी इज लार्ज. रेडी? सो काइनेमेटिक्स में जो मास था, इलेक्ट्रोस्टेटिक्स में वो हो जाएगा एम. सो के एंड एल आर सेम इन द प्रॉपर्टी. सो दिस इज द इनर्शिया, सॉरी नॉट के, इट इज अ एम. एम वॉज द इनर्शिया. सो एल इज द इनर्शिया बट इट इज द इलेक्ट्रिक इनर्शिया. इट इज अ इलेक्ट्रिक इनर्शिया. वॉट इज द मीनिंग ऑफ इलेक्ट्रिक इनर्शिया? इलेक्ट्रिक इनर्शिया मीन्स वॉट? सी आई एम एक्सप्लेनिंग यू, पे अटेंशन. सो इलेक्ट्रिक इनर्शिया क्या करेगा? इलेक्ट्रिक इनर्शिया क्या ऐसा कुछ करेगा मोशन को अपोज करेगा? नो. इलेक्ट्रिक इनर्शिया विल अपोज इनर्शिया. तो भी किसी ना किसी का तो अपोज करेगा ही. इलेक्ट्रिक इनर्शिया अपोजिस चेंज इन करंट. लेट मी गिव यू एन एग्जांपल. दिस इज द कॉइल, रेडी? एंड जस्ट वी स्टडीड दैट ईच कॉइल हैज अ इट्स सेल्फ इंडक्टेंस विच इज एल. हर कॉइल का एक सेल्फ इंडक्टेंस होता है एल, जो इलेक्ट्रिक इनर्शिया भी होता है. तो ऑब्वियसली हमारे कॉइल का भी एक सेल्फ इंडक्टेंस होगा. दिस इज द बैटरी एंड ये स्विच है. राइट नाउ
करंट ऑफ द कॉइल इज जीरो, कॉइल का करंट कितना होता है जीरो बिकॉज दिस की इज जस्ट ओपन. व्हेन आई एम क्लोजिंग द की, अगर मैं ये की को क्लोज कर दूं, सो व्हाट विल हैपन, द करंट विल फ्लो ऑब्वियसली, बट दिस करंट विल नॉट फ्लो डायरेक्टली इंस्टेंटेनियसली. मीन्स ऑन द स्पॉट करंट फ्लो नहीं होगा बिकॉज इट हैज अ प्रॉपर्टी ऑफ इनर्शिया, इलेक्ट्रिकल इनर्शिया. इलेक्ट्रिक इनर्शिया में क्या होता है, अपोजिट द चेंज इन करंट. उसका करंट जीरो था ना पहले, तो उसको लाइफ टाइम तक अपना करंट जीरो ही रखना है, इसलिए जैसे ही आप करंट पास करोगे वो क्या करेगा, उसका अपोज करेगा. हेंस द राइज इन करंट विल टेक सम टाइम, इट विल इंक्रीज द करंट स्लोली स्लोली बिकॉज इट इज अपोजिंग द सिचुएशन. आफ्टर सम टाइम द करंट विल बिकम मैक्सिमम, रेडी है ना. मान लो कि थोड़ी देर के बाद जो करंट है वो रेगुलरली पास हो रहा है एंड सडनली यू अगेन ओपन दिस स्विच, ये स्विच को यहां से हटा के ऐसे ऊपर ले जाते हो, व्हाट विल हैपन इन दैट केस, पे अटेंशन. नाउ इफ स्विच इज ओपन दैट मीन्स यू आर मेकिंग अगेन योर करंट जीरो फ्रॉम मैक्सिमम टू जीरो. नाउ इलेक्ट्रिक इनर्शिया इट विल अपोज द चेंज इन करंट, मतलब अभी उसका करंट मैक्सिमम था तो वो क्या बोलेगा, नहीं मुझे तो लाइफ टाइम तक अपना करंट मैक्सिमम ही रखना है ना, इसलिए डायरेक्टली जीरो नहीं हो जाएगा, इट विल टेक सम टाइम टू बी द करंट जीरो, रेडी. सो दिस इज द इनर्शिया प्रॉपर्टी, इट विल चेंज, इट विल अपोजिस ऑफ चेंज इन करंट, रेडी. सो ये जो थियरी है अप टू योर इक्वेशन 6.19 है ना, उसके नीचे का एक छोटा सा पैराग्राफ, वहां तक का जो थियरी है वो है एनर्जी स्टोर्ड इन द इंडक्टर, ये थियोरी. तो आपको एग्जाम में ये थियोरी लिखना है अगर ये पूछते हैं तो, विच इज अ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट थियोरी. ओके, नाउ देयर इज अनदर फॉर्मूला गिवन. व्हाट इज दिस फॉर्मूला, इन इट दे आर सेइंग that we have two coils and both the coils are placed nearby or coaxial, दोनों same ही हुआ. अब mutual inductance में हमने क्या देखा था कि एक ही coil में current pass होता है, या तो इसमें pass होगा या तो इसमें pass होगा. But suppose if current is passing from the both the coils, दोनों ही coils में से current pass हो रहा है तो क्या होगा, वो केस में आपको self inductance भी मिलेगा, म्यूचुअल इंडक्टेंस भी मिलेगा. सो इन दैट केस यू हैव टू फाइंड फॉर्मूला N1∅1 इफ यू आर कैलकुलेटिंग द फ्लक्स ऑफ कॉइल नंबर वन. सो व्हाट विल हैपन, M11I1 प्लस M12I2, रेडी. मतलब पहली कॉइल पहले पे ही इंडक्टेंस लगाएगा, म्यूचुअल इंडक्टेंस, एंड दूसरी कॉइल पहले कॉइल पे इंडक्टेंस लगाएगा. अब अगर इसका डिफरेंशिएशन करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो डीफाई बाय डीटी मतलब ईएमएफ हो जाएगा. सो दिस विल बी द ईएमएफ और यहां पे हो जाएगा माइनस माइनस M12 DI2 by DT. अब पहला कॉइल पहले पे ही इंडक्टेंस लगाएगा तो बेसिकली ये हो जाएगा तुम्हारा सेल्फ इंडक्टेंस. सो M11 इज अ L, M22 is the L. Self inductance क्या है, खुद का coil खुद पे ही कर लगा रहा है. 1-1 एक number की coil एक पे लगा रहा है, 2 number की coil 2 पे लगा रहा है. So that means in that case EMF जो है वो आपको self inductance and mutual inductance दोनों में मिलेगा if the current is flowing in the both coils simultaneously. Ready? चलो. So ये शायद exam में पूछ सकते हैं कि what happens if करंट इज पासिंग इन द बोथ द कॉइल्स, तो ये आपको लिखना है. तो ये जो बड़ी थियरी है तीन पोर्शन में एग्जाम में आ सकती है, ठीक है. चलो तो आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट इज अगेन इंपॉर्टेंट, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल विच इज एग्जाम्पल नंबर 6.10.
pay attention. I am reading the question. A, क्या find करना है? Obtain the expression for the magnetic energy stored in the solenoid in terms of a magnetic field. ठीक है, अब देखो solenoid. अब इसके नाम कितने हैं? एक solenoid, दूसरा inductor, थर्ड सिंपली कॉइल. तीन में से कुछ भी एग्जाम में पूछ सकते हैं. ठीक है, देखो सॉलिनॉइड में से जब तुम करंट पास करोगे ना, तो अंदर मैग्नेटिक फील्ड स्टोर होता है. सो रिमेंबर, सॉलिनॉइड स्टोर्स मैग्नेटिक फील्ड और स्टोर्स मैग्नेटिक एनर्जी. वेयर इज कैपेसिटर स्टोर्स, कैपेसिटर की एक प्लेट पॉजिटिव एक प्लेट नेगेटिव, ऑब्वियसली बीच में होता है इलेक्ट्रिक फील्ड. कैपेसिटर स्टोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक एनर्जी. दैट्स द डिफरेंस बिटवीन टू इंस्ट्रूमेंट्स. रेडी? सो व्हाट इज क्वेश्चन, व्हाट इज द ए पोर्शन? ऑब्टेन द एक्सप्रेशन फॉर द मैग्नेटिक एनर्जी स्टोर्ड इन सॉलिनॉइड इन टर्म्स ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. मीन्स ये जो एनर्जी स्टोर करता है वो एनर्जी का फॉर्मूला लाना है इन टर्म्स ऑफ बी, इन टर्म्स ऑफ एरिया एंड इन टर्म्स ऑफ लेंथ एल. रेडी? चलो पहले पहला पोर्शन फाइंड करते. तो हमने फॉर्मूला भी देखा था कि एनर्जी स्टोर्ड इन इंडक्टर इज यू इज इक्वल टू 1/2 एल आई स्क्वायर. रेडी? ओके, नाउ वी हैव अ फॉर्मूला दैट बी इज इक्वल टू म्यू जीरो एन आई. वी हैव अ फॉर्मूला बी इज इक्वल टू म्यू जीरो एन आई. सो इसमें से अगर आई को सब्जेक्ट बनाओगे तो आई क्या होगा? बी अपॉन म्यू जीरो एन. इसको बॉक्स बनाते हैं. ठीक है, एंड इंडक्टेंस का फॉर्मूला, तो इंडक्टेंस का फॉर्मूला अभी हमने डिराइव किया था. क्या था इंडक्टेंस का फॉर्मूला? सो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ योर इंडक्टेंस. या तो ये याद रख सकते हो या ये याद रख सकते हो. ठीक है, सो क्या था? म्यू जीरो एन स्क्वायर एल ए. सो एल की जगह पे म्यू जीरो एन स्क्वायर एल ए. ठीक है, सो लेट्स पुट द वैल्यू ऑफ आई ओवर हियर एंड लेट्स पुट द वैल्यू ऑफ एल ओवर हियर. सो यू बिकम्स 1/2 एल मीन्स म्यू जीरो एन स्क्वायर एल ए इंटू आई स्क्वायर. सो बी स्क्वायर बाय म्यू जीरो स्क्वायर एन स्क्वायर. सो म्यू जीरो स्क्वायर एन स्क्वायर कैंसिल. यहां से एक म्यू जीरो, यहां से एक म्यू जीरो कैंसिल. सो यू इज इक्वल टू 1/2 एल ए बी स्क्वायर बाय म्यू जीरो. रेडी? इट इज अ स्क्वायर बाय म्यू जीरो. सो दिस इज द आंसर जो कि हमें प्रूफ करना था. भाई हमें क्या प्रूफ करना था? हमें ये प्रूफ करना था कि ये जो स्टोर्ड एनर्जी है वो फॉर्मूला में बी ए और एल के टर्म में लाना था. बी ए एल. ठीक है, नाउ लेट्स सी द पार्ट बी ऑफ दिस थिंग, दिस न्यूमेरिकल. How does this magnetic energy compare with the electrostatic energy stored in the capacitor? ठीक है, चलो. For that, we have to find the energy density of this formula. So, what is energy density? Energy density is a energy by volume. So, हमारे पास energy तो है. एरिया इंटू लेंथ मतलब वॉल्यूम हो गया.
अगर मैं u अपॉन ए एल करता हूं तो क्या बचेगा, वन हाफ बी स्क्वायर बाय म्यू जीरो। सो एनर्जी बाय वॉल्यूम, एनर्जी बाय वॉल्यूम इज गिवन बाय एनर्जी डेंसिटी एंड इट इज गिवन बाय बी स्क्वायर बाय टू म्यू जीरो, इट इज गिवन बाय बी स्क्वायर बाय टू म्यू जीरो। रेडी? ओके, सो इफ वी कंपेयर दिस फॉर्मूला विद द एनर्जी डेंसिटी फॉर कैपेसिटर्स, तो वो केस में हमें एनर्जी डेंसिटी का फॉर्मूला क्या मिला था, वन हाफ एप्सिलॉन जीरो ई स्क्वायर। चैप्टर नंबर टू इसको याद करो, रिकॉल द चैप्टर नंबर टू, एनर्जी डेंसिटी फॉर कैपेसिटर। अब ये दोनों को कंपेयर करो तो इसमें भी वन बाई टू है, इसमें भी वन बाई टू है। यहां पे जो कांस्टेंट है वो इलेक्ट्रिक फील्ड का कांस्टेंट है एप्सिलॉन जीरो इलेक्ट्रोस्टेटिक का, यहां पे वो कांस्टेंट है वन बाय म्यू जीरो। ये जो फॉर्मूला में एनर्जी डेंसिटी वो इलेक्ट्रिक फील्ड के स्क्वायर पे डिपेंड करता है और ये मैग्नेटिक फील्ड के स्क्वायर पे डिपेंड करता है। सो इफ यू कंपेयर दिस टू वी कैन से बोथ द फॉर्मूलाज और बोथ द एनर्जीज आर प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ फील्ड्स। ठीक है, दोनों ही क्या है कि अपने अपने फील्ड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल में, अगर इसको कॉन्स्टेंट बोल दे तो ये प्रोपोर्शनल टू ई स्क्वायर हो जाएगा, और इसमें बाय टू म्यू जीरो को प्रोपोर्शनल बोल दे तो ये हो जाएगा प्रोपोर्शनल टू बी स्क्वायर। बोथ द आर प्रोपोर्शनल टू दैट पर्टिकुलर फील्ड्स स्क्वायर। ठीक है, सो ये न्यूमेरिकल जो है एग्जाम्पल नंबर 6.10 ये एग्जाम में बहुत बार आता है, सो एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। सो आज के लेक्चर में यहीं तक रखते हैं। रीड द होल थियरी केयरफुली लाइन बाय लाइन, एंड इफ यू आर हैविंग एनी डाउट आप उसको ऐसे टिक करके पैराग्राफ भी मुझे अंडरलाइन करके भेज सकते हैं। आप सबके पास मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है, आप उस पर भी मुझसे बात कर सकते हैं। इफ यू नीड यू कैन ऑल्सो कॉल मी, है ना। सो इफ यू आर हैविंग डाउट यू कैन आस्क मी इन द मैसेज सेक्शन। थैंक यू वेरी मच माई डियर स्टूडेंट्स।